ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ତୁମେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁର କିଛି ନୂଆ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଯାଇଛ, ତେବେ ଆଜି ତୁମେ ସେହିଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରାୟତଃ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଏଡଭାନ୍ସ ଭାଗକୁ ପୁରା କରିସାରିଛ। ଏହାପରେ ତୁମମାନଙ୍କର ଅଭ୍ୟାସ କ୍ଲାସ୍ ହେବ ଏବଂ ତୁମେ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ। ଏବଂ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆସ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ତୁମେ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଅଧିକ ଚିତ୍ରକୁ ଏକା ସହିତ କେମିତି ସିଲେକ୍ଟ କରିବ? ଏହା କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମକୁ ସେହି ସମସ୍ତ ଚିତ୍ର ପାଇଁ ଗ୍ରୁପ୍ ତିଆରି କରିବାକୁ ହେବ। ଏହାକୁ ତୁମେ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁର ଗ୍ରୁପ୍ ଅପସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ତୁମେ କୌଣସି ଚିତ୍ର ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବ, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଗ୍ରୁପ୍ ସିଲେକ୍ଟ ହୋଇଯିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଏବଂ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲା କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ? ଯେତେବେଳେ ତୁମେ କୌଣସି ଡାଟାରୁ କୌଣସି ଗୋଟିଏ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅନୁସାରେ କୌଣସି ର କିମ୍ବା କଲମରୁ କାଉଣ୍ଟ ବାହାର କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛ, ସେତେବେଳେ ତୁମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ କୌଣସି ଡାଟାରୁ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଦୁଇଟିରୁ ଅଧିକ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅନୁସାରେ କୌଣସି ର କିମ୍ବା କଲମରୁ କାଉଣ୍ଟ ବାହାର କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛ, ସେତେବେଳେ ତୁମେ କାଉଣ୍ଟ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ଗୋଲ୍ ସିକ୍ ଏବଂ ସଲଭର୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ଗୋଲ୍ ସିକ୍ର ବ୍ୟବହାର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍ରେ କୌଣସି ଭ୍ୟାଲୁକୁ ଦେଇପାରିବ ଯାହା ତୁମେ ଚାହିଁବ, କିନ୍ତୁ ତୁମେ ଏହାର ଭ୍ୟାଲୁକୁ କୌଣସି ଗୋଟିଏ ସେଲ୍ରେ ହିଁ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ସଲଭର୍ ଅପସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ କୌଣସି ଟାର୍ଗେଟ୍ ଭ୍ୟାଲୁକୁ କୌଣସି ର କିମ୍ବା କଲମ ରେଞ୍ଜରେ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ ତୁମର ବର୍ତ୍ତମାନର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ସହିତ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ମର୍ଜ କରିବା ପାଇଁ କିମ୍ବା ମିଶାଇବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତେବେ ତୁମେ କ'ଣ କରିବ? ଯଦି ତୁମକୁ ତୁମର ବର୍ତ୍ତମାନର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ସହିତ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ମର୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତେବେ ତୁମେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁର ମର୍ଜ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଟ୍ରିମ୍ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ସିନ୍ଟେକ୍ସ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ଟ୍ରିମ୍ ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ସିନ୍ଟେକ୍ସ ହେଉଛି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଟ୍ରିମ୍ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ ଡବଲ୍ ଇନଭର୍ଟେଡ୍ କମା ମଧ୍ୟରେ ଟେକ୍ସଟ୍ ବ୍ରେକେଟ୍ ଶେଷ। ଟ୍ରିମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟ୍ର କ୍ୟାରେକ୍ଟରରେ ଥିବା ଅଧିକ ସ୍ପେସ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ହଟାଇ ପାରିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଡାଟା ମେନୁର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ଅପରେସନ୍, କନସଲିଡେଟ୍, ଗ୍ରୁପ୍ ଏଣ୍ଡ ଆଉଟଲାଇନ୍, ପାଇଭଟ୍ ଟେବୁଲ୍ ଏବଂ ରିଫ୍ରେସ୍ ରେଞ୍ଜ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ଏବଂ ଏହା ବ୍ୟତୀତ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି PMT, IPMT, PV, NPV, FV, ଅଫସେଟ୍, କଲମ୍, ର ଇତ୍ୟାଦି ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ କିମ୍ବା କ୍ୟାଲ୍କର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ କିଛି ଡାଟା ଟାଇପ୍ କର କିମ୍ବା ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଡାଟାକୁ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ଟାଇପ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ,
कंसोलिडेट ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करा जाए? कंसोलिडेट ऑप्शन तुमको एकाधिक सीट रे काम करबा पई दे थाए। तुमे दुईटी अलग सीट रे थिबा रो एवं कॉलम रो डाटा रो टोटल कंसोलिडेट ऑप्शन रो सहाय्य रे पाई परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं कंसोलिडेट ऑप्शन रो व्यवहार किपरि करा जाए ताहा सिखिबा। कंसोलिडेट ऑप्शन को व्यवहार करी एठारे अलग अलग सीट रे थिबा डाटा को तुमे सम करि परिबो। सीट 3 को सिलेक्ट करो एवं एठारे थिबा डाटा गुडी को प्रथमे सिलेक्ट करो एवं याको डिलीट करि दियो, कारण आमे एठारे कंसोलिडेट फॉर्मूला रो सम बाहर करिबा। तरो सीट 1 ले ई डाटा को एवं सीट 2 रो डाटा को हम मिसाइबा। एथिपई प्रथमे सीट 3 को जाओ, तापरे डाटा ऑप्शन को जे क्लिक करो, तापरे डाटा मेनू को जे गोटे थरो क्लिक करो, तापरे इठारे कंसोलिडेट को क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स आसीबो एजे तुमे देखि परिबो फंक्शन रहिछि इठारे हमें सम बाहर करिबा, तेनरे सम को सिलेक्ट करो एवं इठारे तुमे देखि परिबो किछि रेंजेस रहिछि। ए रेंज गुडी को तुमे सिलेक्ट करो एवं याको डिलीट कर दियो जो बोले वीडियो देखा जाय छी। वर्तमान एठारे आमे रेंज सिलेक्ट करिबा, एथि पई एठारे सीट 1 को जाओ, तापर एठारे डाटा गुडी को सिलेक्ट करो जाक तुमे सम करिया पई चाहू छ। या द्वारा सोर्स डाटा रेंज रे एठारे आसी जिवो, ताको ऐड ऊपर क्लिक करो। या द्वारा गटे रेंज आसी जिवो, से परि सीट 2 को जाओ एवं एठार थिबा डाटा को सिलेक्ट करो, तापरे ऐड ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। या द्वारा द्वितीय रेंज आसी जिवो। वर्तमान एठे तुमे देखि परिबो गोटे ऑप्शन रहिछि कॉपी रिजल्ट 2। एठारे केउ सीट रे तुमे चाहू छ सम बाहर करिया पई ताकु सिलेक्ट करो, सेठारे रेंज सिलेक्ट करो। वर्तमान एठारे सीट 3 रे इठारे रेंज सिलेक्ट करो जे बोले वीडियो रे देखा जाय छी। यहाँ परे इठारे ओके ऑप्शन ऊपर गटे थरो क्लिक करो, तुमे देखि परिबो सीट 1 एवं सीट 2 रो डाटा मिसी करी इठारे सीट 3 रे आसी जाय छी। तुमे आकु चेक करि परिबो सीट 2 एवं सीट 1 को जाई ए दुईट सीट रो डाटा मिसी करी सीट 3 रे आसी जाय छी। एई परि भाब रे तुमे कंसोलिडेट ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। परवर्ती ऑप्शन ग्रुप एंड आउटलाइन रो अटे। तुमे ग्रुप एंड आउटलाइन ऑप्शन रो व्यवहार करी तुमे ग्रुप रु रो एवं कॉलम को हटाई परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं ग्रुप एंड आउटलाइन ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाय ता सिखिबा। वर्तमान ग्रुप ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को प्रथम रो रे रख, तापर डाटा मेनू को जाय क्लिक करो, तापर ग्रुप एंड आउटलाइन ऑप्शन को जाओ, एठारे हाइट डिटेल्स ऊपर क्लिक करो। तुमे देखि परिबो एठारे प्रथम रोटी लुची जाय छी एवं जदि एठारे तुमे बाम पाखरे क्लिक करू छ तुमे देखि परिबो सेही रोटी एठारे देखा जाउ छी। जदि तुमे एठारे पुनर्बार आउ थरे क्लिक करिबो तबे सेही रोटी पुनर्बार लुची जिवो तुमे जा देख परू छ। वर्तमान तुमे पंचम रो रे एठारे तुमार कर्सर को रख, तापर डाटा मेनू को जाओ, तापर ग्रुप एंड आउटलाइन ऑप्शन को जाओ, एठारे ग्रुप ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम अगर एटा बॉक्स ओपन हेबो एठारे रो एवं कॉलम रहिछि, एठारे रो को क्लिक करो, तापर ओके बटन को क्लिक करो। तुमे देखि परिबो एठारे पंचम रोटी एठारे तुमे जे क्लिक करिबो तुमे ता देखि परिबो ता लुचि जाय छि।
जो भाई भिडियो देखिपु सेठार आउ थे क्लिक कले बाम पाखे ता देखा जाए गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखिपर ताठार लुचि जाइए तुम्हें पुनर्बार डाटा मेनु को जाओ तापर ग्रुप एंड आउटलाइन को जाओ एवं सो डिटेल्स उपर क्लिक कर एवं तुम्हें देखिपर ताठार पुनर्बार देखा जाए तुम्हार कर्सर को पुनर्बार डाटा मेनु को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर ग्रुप एंड आउटलाइन को जाओ तापर एठारे ग्रुप ऑप्शन उपर क्लिक कर एठारे एबे ई बॉक्स रे कॉलम को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को क्लिक कर तुम्हें देखिपर एठारे ई कॉलम उपर एठारे गोटे ऑप्शन आसी क्लिक कले तुम्हें देखिपर ई कॉलम टे लुचि जाइछि एवं एठारे प्लस उपर क्लिक कले तुम्हें देखिपर ता पुनर्बार देखा जाउछि एबे तुम पुनर्बार तुम्हारा कर्सर किंवा पॉइंटर को डाटा मेनु को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर ग्रुप एंड आउटलाइन ऑप्शन को जाओ बर्तमान ये अनग्रुप को क्लिक कर एवं ये कॉलम को प्रथम सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को क्लिक कर तुम्हें देखिपर ग्रुप जो होता ता हटि जाइए पुनर्बार डाटा मेनु को जाओ ग्रुप एंड आउटलाइन को जाओ एवं अन ग्रुप को सिलेक्ट कर एवं तुम्हें देखिपर जो रे ग्रुप होता ता हटि जाइए पुनर्बार डाटा मेनु को जाओ एवं रिमूव उपर क्लिक कर होता समस्त ग्रुप गुड़िकार हटि जाइए यही भाव में तुम्हें यही ऑप्शन को व्यवहार करवर्ती ऑप्शन पाइवट टेबुल अटे कौन तुम्हें कहीपर पाइवट टेबुल व्यवहार कहीं करा जाए पाइवट टेबुल व्यवहार कर तुम्हे बहुत बड़ डाटा को तुम अनुसार रो किंबा कॉलम रे अरेंज करी परिबो एवं तुम्हें मध्य बहुत काम करी परिबो जेपरी टोटल काउंट एवरेज इत्यादि वर्तमान यही वीडियो को देखी पाइवट टेबल किपरि तैयारी करा जाए ता विषय अधिक सीख वर्तमान आमे पाइवट टेबल विषय शिखिबा एथिपाई तुम्हें देखिपर तुम्हार फाइल में किसी डाटा रही जो तुम्हें चाहिबो डाटार वैल्यू को बढ़ावापी तेब प्रथम डाटा को सिलेक्ट कर तापर या कॉपी कर एवं यहाँ एठारे पेस्ट कर या द्वारा तुम पाखे किसी अधिक डाटा आसीजिबो पेस्ट कर वर्तमान तुम पाखे बहुत डाटा रही आम पाइवट टेबल किपर या शिखा एथपाय तुम्हें देखिपर कंपनी नेम रही ये कस्टमर नाम रही मंथ सेल रही नंबर सोल्ड रही भाव चारोटी कलम डाटा रही तुम्हारा कर्सर को डाटा मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर पाइवट टेबल ऑप्शन पाख को आस एवं ये क्रिएट ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखिपर तुम आगे बॉक्स आसी जाइए एवं तुम्हें देखिपर तुम सब डाटा गुड़िक सिलेक्ट हो जाए ओके बटन उपर गोटे थर क्लिक कर जहाँकि करेन्ट सिलेक्शन पूर्व सिलेक्ट हो रही ओके बटन उपर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो पाइवट टेबल पाई जो थे तुम्हें देखिपर एठारे फील्ड गुड़िक रही जहाँकि तुम डाटा अटे एवं लेआउट रही तुम्हें क्यों लेआउट क्यों फील्ड को रखा चाहूँ ये तुम्हें देखिपर विभिन्न प्रकार लेआउट रही वर्तमान ये आम आम फील्ड गुड़ को रखा एवं तुम्हें देखिपर ये फील्ड नेम रे कंपनी नेम मंथ सेल कस्टमर नंबर सोल्ड यह रही यू जो तुम्हें कौन सी फील्ड को कौन सी लेआउट रखापी चाहब
या ऊपर क्लिक कर एवं बाम बटन को दबाई रखी ताकू से लेआउट पाख को आण एवं जमी कंपनी को आनी ये रो फिल्ड रखाई से भाई नंबर सल्ट को आण एवं ये डाटा फिल्ड रख तापर इठारे कस्टमर फील्ड को आण एवं ताहाकु नै इठारे पेज फील्ड रख तापरे मंथ सोल्ड को आण एवं कॉलम फील्ड रख बर्तमान तुम्हें देखिपर ये लेआउट्रे फिल्ड गुड़िक रही जाइए बर्तमान तुम्हें पाइवट टेबल तैयारी करने ओके बटन उपर क्लिक कर तुम्हें देखिपर गोटे पाइवट टेबल आसी जहाँ कि तुम डाटार तले आसमें देखिपर ये कस्टमर जहाँकि ड्रॉपडाउन बटन रही तुम्हें क्लिक कर कंपनी चेक कर पार क्यों क्यों कंपनी अच्छी ये सब कंपनी गुड़क सिलेक्ट हो रही तुम्हें यूँ तुम इच्छा मुताबिक गोटे सिलेक्ट करवा ऑल को सिलेक्ट करमें टोटल रिजल्ट देखिपर एवं मंथ सेल ये डेट गुड़िक आसी तुम्हें देखिपर क्यों डेट्रे केल हो कस्टमर पाखर जो ड्रॉपडाउन आइकन रही क्लिक कर तुम्हें ऑल करपर कि कौन सी जनकर पर्टिकुलर नहीं तुम्हें चेक करी पारी वो सही नाम रे कंपनी रे केते तारीख रे केते सेल होई थिला एठा तुम्हें चेक करी पारी वो से भले एठा तुम्हें डेट को चेक करी पारी वो सबू डेट किंबा कौन से पर्टिकुलर डेट को सिलेक्ट करी पारी वो एवं एठा कंपनी तुम्हें चाहिए या को अनसिलेक्ट करी सब गुड़ी को केवल गोटे को सिलेक्ट करी पारी वो एवं तापर जो ओके बटन को प्रेस करू छ तुम्हें देखी पारी वो सही कंपनी रे जो सेल होती तुम्हें देखिपर से भाई जो तुम्हें चाहिए यार डेट को अनसिलेक्ट कर कौन सी गोटे पर्टिकुलर डेट को चेक कर पार जो भाई भिडर देखा जाइए तुम्हें चाहिए सब कंपनी को चेक कर पार से ही तारीख में केते सेल होती सिलेक्ट ऑल कर डेट्रे तुम्हें यार चेक कर पार तार वैल्यू से भाई कस्टमर आउ जन कर चेक करी परिबो किंबा इठारे ऑल सिलेक्ट करी सब कस्टमर कर चेक करी परिबो एही बोली भावरे तुम्हें पाइवट टेबल तैयारी करी परिबो आसो वर्तमान किछि नुआ फॉर्मूला विषय रे सिखिबा आजिरो क्लास रे तुम्हें फाइनेंस विषय रे किछि फॉर्मूला सिखिबो जेमिति कि पीएमटी आईपीएमटी PV, NPV, FV एवं आहुरी मध्य किछि जेमिति कि ऑफसेट कॉलम रो इत्यादि विषय रे सिखिबो आसो वर्तमान आमे PMT फॉर्मूला रो व्यवहार काही कि करिबा ता सिखिबा PMT फॉर्मूला रो व्यवहार करी तुमे गोटे फिक्स्ड लोन रो मंथली रिटर्न बाहर करी परिबो जहाँ तुमको मासिक देवाको हेबो पीएमटी फॉर्मूला पाई सिंटेक्स हेउची इज इक्वल टू पीएमटी ब्रैकेट आरंभ रेट सेमिकॉलन एन पर सेमिकॉलन पीवी सेमिकॉलन एफवी सेमिकॉलन टाइप ब्रैकेट शेष एठारे रेट रो अर्थ इंटरेस्ट रो परसेंटेज अटे पीवी रो अर्थ हेउची प्रेजेंट वैल्यू एवं एफवी रो अर्थ हेउची फ्यूचर वैल्यू टाइप एक किंबा शून्य होइ पारे आसो वर्तमान एही विषय रे अधिक जानिबा पई एही वीडियो को देखिबा
बर्तमान आमे PMT फॉर्मूला रो व्यवहार सिखिबा। एबे एठारे प्रथम एठारे टाइप करो हाउस गोटे घर करिबा पई आमे किछि डाटा नेबा जा कि गोटे लोन अटे एठारे घर पई एठारे लोन अमाउंट एठारे टाइप करो 25 लाख टाइप करो जों बळी वीडियो देखा जाय छि एठारे 25 लाख टाइप करो तापरे एठारे टाइप करो केते वर्षर रीपेमेंट देबा पई हेबो एठारे वर्ष दियो 10 वर्ष एवं एथिरे जों इंटरेस्ट लागि छि ता एठे टाइप करो इंटरेस्ट जोटा कि रेट अटे रेट टाइप करो एवं इंटरेस्ट एठे टाइप करो जाकि 9.8% एठे धरि नियो। वर्तमान आमे पीएमटी अर्थात पर मंथ तुमको केते देबा पई हेबो मासिक केते देबा पई हेबो ता बाहर कहिबा जाकि मंथली पेमेंट अटे एठे मंथली पेमेंट पीएमटी फार्मूला अनुसार बाहर करिबा एथि पई एठे प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो पीएमटी ब्रैकेट आरंभ करो तापर रेट दियो जहा कि इंटरेस्ट रेट अटे तेणु 9.80 को सिलेक्ट करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर एनपीईआर अर्थात केते वर्षर रीपेमेंट रही बर्तमान एठा इंटरेस्ट रेट को सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो देखा जाइए एवं जेहेतु आम मासिक बाहर करने जाऊ तेणु या बार द्वारा हरण करो अर्थात डिवाइड करो तेणु ये डिवाइड बाय 12 लेख जो भाई वीडियो देखा जापर सेमी कॉलन दियो तापर एनपीईआर अर्थात केते वर्षर रीपेमेंट अटे जहा कि 10 अटे 10 वर्ष तेणुठारे एनपीआर को 10 को सिलेक्ट करो एवं जहा कि 10 वर्ष अटे एवं आमे मासिक पेमेंट बाहर करिया पई जाउछु तेणु एठारे इंटू 12 लेख तापर सेमिकलन दियो तापर पीवी अर्थात प्रेजेंट वैल्यू जहा कि टोटल लोन अमाउंट एठारे सेमिकलन दियो माइनस चिन्ह दियो टोटल अमाउंट को सिलेक्ट करो एवं टाइप रे 1 दियो ब्रैकेट क्लोज करी एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो एठारे गोटे वैल्यू आसी जाय छि जहा कि 32761 टंका 43 पैसा यह तुमको मासिक देबा पई हेबो। एही परि भाबरे तुम्हें पीएमटी फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। कोन तुम्हें कहि परिबो आमे आईपीएमटी फार्मूला रो व्यवहार काहेकि करि थाउ आईपीएमटी फार्मूला रो व्यवहार करि तुम्हें पीएमटी रो अमाउंट जानी परिबो अर्थात तुम्हारा लोन रो इंटरेस्ट रेट को जानी परिबो एवं तुम्हें केते इंटरेस्ट देउछ जानी परिबो। आईपीएमटी फार्मूला पई सिंटेक्स हेउछि इज इक्वल टू आईपीएमटी ब्रैकेट आरंभ रेट सेमिकलन पीरियड सेमिकलन नॉम पीरियड सेमिकलन प्रेजेंट वैल्यू सेमिकलन फ्यूचर वैल्यू सेमिकलन टाइप ब्रैकेट शेष। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं आईपीएमटी फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाए ताहा सिखिबा। वर्तमान आईपीएमटी फॉर्मूला को व्यवहार करी एक्स्ट्रा इंटरेस्ट बाहर करिबा पई एठारे प्रथमे फॉर्मूला पई समान चिन्ह दियो आईपीएमटी टाइप करो ब्रैकेट को आरंभ करो रेट रे एठारे 9.80 को सिलेक्ट करो सेमिकलन दियो हरण 12 द्वारा करो कारण आमे गोटे मास पई बाहर करिया पई जाउछु तापर सेमिकलन दियो पीरियड रे एठारे 1 टाइप करो सेमिकलन दियो तापर एनपीआर जाकि रीपेमेंट पीरियड अटे
दस वर्ष ताकू सिलेक्ट कर सेमिकलन दियो प्रेजेंट वैल्यू जहाँकि तीन लक्ष अटे या सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो एवं टाइप रे वन सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा इठारे आईपीएमटी रो वैल्यू आसीज एबे एक्स्ट्रा इंटरेस्ट आम बाहर करवा इठे टाइप कर इंटरेस्ट एवं एथिपाई आम मंथली पेमेंट रु आईपीएमटी को माइनस करवा एथिपाई समान चिन्ह दियो तापर मंथली पेमेंट को सिलेक्ट कर तापर आईपीएमटी रो वैल्यू को सिलेक्ट कर इठारे एक्स्ट्रा इंटरेस्ट आसीज तुम्हें देखिपर इठारे आईपीएमटी रो वैल्यू डॉलर रे आसी याकु इंडियन करेन्सी रे परिवर्तन करिया पई याकु सिलेक्ट कर तापर यहाँ पर राइट क्लिक कर तापर फॉर्मेट सेल को क्लिक कर एठारे करेन्सी रे इठी आईएनआर को सिलेक्ट कर इंडियन करेन्सी को तापर ओके बटन को प्रेस कर एटा तुम्हें देखि परिबो इंटरेस्ट आसी जाइछि जहाँ तुम्हें एक्स्ट्रा पे करिबो एपरि भाबरे तुम्हें आईपीएमटी रो फॉर्मूला को व्यवहार करिपरिबो। परवर्ती फॉर्मूला पी भी रो अटे कौन तुम्हें कही परिबो आमे पी भी फॉर्मूला रो व्यवहार काहेकी करी थाऊ पी भी रो माने हला प्रेजेंट वैल्यू एक्चुअल अमाउंट बाहर करिबा पई तुम्हें एही फॉर्मूला रो व्यवहार करिबो एवं डिस्काउंट परे तुम्हारा बेनिफिट अर्थात फायदा केते ताहा जानी परिबो। पी भी फॉर्मूला एही वैल्यू गुड़ी को बाहर करिबा पई व्यवहार होई थाए। पी भी फॉर्मूला पई सिंटेक्स हेउची इज इक्वल टू पी भी ब्रैकेट आरंभ रेट सेमिकलन नॉम पीरियड्स सेमिकलन पेमेंट वन सेमिकलन पेमेंट टू ब्रैकेट शेष। आस वर्तमान पी भी फॉर्मूलार व्यवहार केमिति करा जाए एही वीडियो रे देखिबा। वर्तमान आमे पी भी फॉर्मूला को व्यवहार करी प्रेजेंट वैल्यू बाहर करिबा एथिपाई तुम्हें देखि परिबो एटा किछि डाटा रहिछि एबे एटा टाइप कर पी भी एवं एठार आम यार फॉर्मूला बाहर करिबा एटा तुम्हें देखि परिबो रीपेमेंट पीरियड दस वर्ष रेट ऑफ इंटरेस्ट 9.80 एवं मंथली पेमेंट रहिछि एवं आईपीएमटी मध्य रहिछि। वर्तमान एठार फॉर्मूला पई समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर पी भी तापर ब्रैकेट आरंभ कर इठारे रेट इंटरेस्ट रेट जहाँकि 9.80 यहाँ को सिलेक्ट कर एवं मंथली पई यहाँ को 12 द्वारा हरण कर सेमिकलन दियो तापर एनपीईआर जहाँकि रीपेमेंट पीरियड अटे इठारे 10 वर्ष मंथली पई यहाँ को सिलेक्ट कर एवं 12 द्वारा गुणन कर जहाँकि इंटू 100 इठार दियो इंटू 12 इठार दियो तापर सेमिकलन दियो एवं पीएमटी को सिलेक्ट कर इठारे सेमिकलन दियो टाइप पई इठारे 1 सिलेक्ट कर सेमिकलन दियो 1 दियो ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर या द्वारा तुम्हें देखि परिबो इठारे पी भी रो वैल्यू आसी जाइछि। एही परि भाबरे तुम्हें पी भी रो फॉर्मूला को व्यवहार करी प्रेजेंट वैल्यू बाहर करि परिबो। परवर्ती फॉर्मूला एनपीवी रो अटे कौन तुम्हें कहि परिबो एनपीवी फॉर्मूला रो व्यवहार काहे की करा जाए एनपीवी रो अर्थ हेउची नेट प्रेजेंट वैल्यू। एही फॉर्मूला रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा इन्वेस्टमेंट रे फाइनल रिटर्न वैल्यू को बाहर करी परिबो जाकि इंटरेस्ट रेट उपरे निर्भर करी थाए। एनपीवी फॉर्मूला पई सिंटेक्स हेउची इज इक्वल टू एनपीवी ब्रैकेट आरंभ डिस्काउंट रेट सेमिकलन पेमेंट वन
सेमिकलन पेमेंट टू ब्रैकेट शेष। आस वर्तमान एनपीवी फॉर्मूलार व्यवहार केमिति करा जाए ताहा एही वीडियो रे देखिबा। वर्तमान आमे एनपीवी रो फॉर्मूला को व्यवहार करिबा। एथिपई एटा डाटा रही तुम्हें देखि परिबो। डिस्काउंट रेट 6% इन्वेस्टमेंट 1 रे इठारे टाइप करो 1,00,000 एवं याकू इंडियन करेंसी को परिवर्तन करो। एथिपई ए सेल को सिलेक्ट करो, तापर राइट क्लिक करो, फॉर्मेट सेल को जाओ, तापर कैटेगरी करेंसी को जाओ एवं इठारे फॉर्मेट रे याकू INR को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। से परी इन्वेस्टमेंट 2 रे इठारे 25,000 टाइप करो एवं यहा को मध्य INR को कन्वर्ट करिवा पई इठारे राइट क्लिक करो, फॉर्मेट सेल को जाओ, तापर इठारे करेंसी को सिलेक्ट करो एवं इठारे फॉर्मेट रे INR को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। वर्तमान आमे एनपीवी रो फॉर्मूला व्यवहार करिवा। इठे टाइप करो एनपीवी एवं फॉर्मूला पई इठारे सेल को सिलेक्ट करो, समान चिन्ह दियो, टाइप करो एनपीवी, ब्रैकेट आरंभ करो, तापरे इठारे रेट जहा कि इंटरेस्ट रेट अटे 6% को सिलेक्ट करो, या को 12 द्वारा हरण करो मंथली पई, सेमी कॉलन दियो, तापरे वैल्यू 1 जहा कि इन्वेस्टमेंट 1 या को सिलेक्ट करो, सेमी कॉलन दियो, इन्वेस्टमेंट 2 को सिलेक्ट करो, तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ एवं या को इंडियन करेंसी को कन्वर्ट करिया पई या पर राइट क्लिक करो, फॉर्मेट सेल को जाओ, तापर करेंसी को सिलेक्ट करो, तापर इठारे INR को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। इठारे तुम्हें देखि परिबो एनपीवी रो वैल्यू इठारे आसी जाय छि। एहि परि भाबरे तुम्हें एनपीवी फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। परवर्ती फॉर्मूला रेट रो अटे। रेट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा लोन किंबा डिपॉजिट रे लागिथिबा रेट बाहर करी परिबो एवं वार्षिक रेट केते लागिछि ताहा जानी परिबो। रेट फॉर्मूला पई सिंटेक्स हेउछि इज इक्वल टू रेट ब्रैकेट आरंभ नॉम पीरियड्स सेमीकोलन पेमेंट्स सेमीकोलन प्रेजेंट वैल्यू सेमीकोलन फ्यूचर वैल्यू सेमीकोलन टाइप सेमीकोलन गैस ब्रैकेट शेष। रेट फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाए जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे रेट फॉर्मूला को व्यवहार करी इंटरेस्ट रो रेट बाहर करिबा। एथि पई इठारे टाइप करो रेट एवं इठारे थिबा डाटा रो आमे इंटरेस्ट रेट बाहर करिबा। एथि पई समान चिन्ह दियो, टाइप करो रेट, ब्रैकेट आरंभ करो, तापर एनपीआर वैल्यू जाकी रीपेमेंट पीरियड सिलेक्ट करो एवं याकू 12 द्वारा गुणन करो कारण मंथली आमे बाहर करिया पई जाउछु। सेमी कॉलन दियो, पीएमटी जाकी मंथली पेमेंट याकू सिलेक्ट करो, सेमी कॉलन दियो एवं पीवी जाकी प्रेजेंट वैल्यू अटे इठार आमे जा बाहर करछु प्रेजेंट वैल्यू इठार प्रीवी इठार ताकू सिलेक्ट करो, तापर सेमी कॉलन दियो, टाइप रे 1 सिलेक्ट करो, सेमी कॉलन दियो, गैस पई 0 टाइप करो, ब्रैकेट को क्लोज करो। एबे तुम्हें देखि परिबो इठार इंटरेस्ट रेट आसी जाय छि 0.8% एवं जे तुम्हें एई फॉर्मूला किछि परिवर्तन करिबो जदि इठारे G19 सेल जाकी पीवी रो वैल्यू अटे एथिरे तुम्हें किछि डाटा एड करूछ तेबे कोन हेबो देखिबा। इठारे इनटू करो 100,
इंटू 100 करा पर इठार एंटर बटन को प्रेस कर तुम्हें देखि परिबो इठार इंटरेस्ट रेट मध्य परिवर्तन होई छि जाकि 4.81% अटे। एहिपरि भावे तुम्हें रेट फर्मूला को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें किछि नुआ फर्मूला विषय सिखिबो। आसो वर्तमान रो फर्मूला विषय सिखिबा। रो फर्मूला रो व्यवहार करी तुमर रो नंबर विषय जानी परिबो एवं रो फर्मूला पाई सिंटेक्स हेउची इज इक्वल टू रो ब्रैकेट आरंभ रेफरेंस ब्रैकेट शेष। एही वीडियो को देखो एवं यह विषय अधिक सीख। वर्तमान आमे रो फर्मूला को व्यवहार करी आमे सिलेक्ट करथिबा सेल टी केते नंबर रो रे आसुची ताहा बाहर करिबा। एथिपई एठार प्रथमे टाइप कर नंबर ऑफ रोज एबोले और टाइप कर जेबोले वीडियो रे देखा जाइछि। या परे एठार फर्मूला पई समान चिन्ह दियो तबरे टाइप कर आर ओ डब्ल्यू ब्रैकेट आरंभ कर एवं तुम्हें चाहूबा सेल को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार यही सेल टी 24 नंबर रो रे आसार भैल्यू आसी। यहीपर भाव तुम्हें रो फर्मूला को व्यवहार करपर। आस वर्तमान कलम फर्मूला विषय शिखा। से हीपरी कलम फर्मूलार व्यवहार कर तुम्हें कलम नंबर जापर एवं कलम फर्मूला पाई सिंटेक्स इज इक्वल टू कलम ब्रैकेट आरंभ रेफरेंस ब्रैकेट शेष। एही वीडियो को देखो एवं यह विषय अधिक सीख। वर्तमान आमे कलम फर्मूलार व्यवहार करी सिलेक्ट करथिबा सेल टी केते नंबर कलम रे आछि ता बाहर करिबा। एथिपई एठारे नंबर ऑफ कॉलम टाइप कर जोभली वीडियो रे देखा जाइछि। तापर एठार फर्मूला पई समान चिन्ह दियो टाइप कर कॉलम तापर ब्रैकेट को आरंभ कर तुम्हें चाहूबा सेल टी को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार यार वैल्यू आसला 6 अर्थात तुम्हें सिलेक्ट कर सेल टी 6 नंबर कलम आसुच्छर भाव तुम्हें कलम फर्मूला को व्यवहार करवर्ती फर्मूला एड्रेस अटे। एड्रेस फर्मूला साहय तुम्हें र एवं कलम नंबर को बाहर करी एड्रेस तैयारी करी परिबो एवं एड्रेस फर्मूला पाई सिंटेक्स इज इक्वल टू एड्रेस ब्रैकेट आरंभ र नंबर सेमिकलन कलम नंबर सेमिकलन एबीएस नंबर स्क्वायर ब्रैकेट शेष सेमिकलन स्क्वायर ब्रैकेट आरंभ ए वन स्क्वायर ब्रैकेट शेष सेमिकलन स्क्वायर ब्रैकेट आरंभ सीट टेक्स्ट स्क्वायर ब्रैकेट शेष एवं तापर ब्रैकेट शेष। एड्रेस फर्मूलार व्यवहार यही वीडियो रे देखो। वर्तमान आमे एड्रेस फर्मूलार व्यवहार करिबा। एथिपई एठारे समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर एड्रेस तापर ब्रैकेट को आरंभ कर तापर एठे रो पई आमे एठारे रो फर्मूला को व्यवहार करिबा। एथिपई टाइप कर रो ब्रैकेट आरंभ कर तुम्हें चाहूबा सेल टी को सिलेक्ट कर। वर्तमान एठारे 567 जो लिखा जाइछि सेल टी या को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। ब्रैकेट को क्लोज कर सेमी कलन दियो एवं कलम पई एठारे कलम फर्मूला व्यवहार करिबा। एथिपई टाइप कर कलम ब्रैकेट आरंभ कर एवं सेल टी को सिलेक्ट कर ब्रैकेट को क्लोज कर तापर एठारे किछि वैल्यू टाइप कर एथिपई सेमी कलन दियो तापर इठारे टाइप कर फॉर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। एबे तुम्हें देखिपार इठारे गोटे एड्रेस आसी जाकि E18 अटे
एवं जदि याकु तळकु तुमे टाणुछ तेबे अन्य सेल गुडी कर एठारे एड्रेस आसी जीवो एवं जदि याकु डाहाण पाखकु टाणुछ तेबे तुमे देखि पारिबो डाहाण पाख सेल गुडी कर एड्रेस एठारे आसी जीवो। एई परि भाबरे तुमे एड्रेस फार्मूला को व्यवहार करी कोनोसी सेल रो एड्रेस बाहर करि पारिबो। परवर्ती फार्मूला इनडायरेक्ट रो अटे। एई फार्मूला रो व्यवहार करी तुमे जे कोनोसी सेल रो वैल्यू बाहर करि पारिबो किंतु तुम पाखरे गोटे एड्रेस थिबा दरकार एवं एड्रेस तयारी करबा पई तुमे एड्रेस फार्मूला रो व्यवहार करि पारिबो। इनडायरेक्ट फार्मूला रो व्यवहार विषय रे शिखिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे इनडायरेक्ट फार्मूला को व्यवहार करी कोनोसी सेल रो पर्टिकुलर वैल्यू को बाहर करबा एथि पई एठारे फार्मूला पई प्रथमे टाइप करो समान चिन्ह दियो टाइप करो इनडायरेक्ट या पर ब्रैकेट को आरंभ करो एवं एठारे रेफरेंस रे एड्रेस पई एठारे हम एड्रेस फार्मूला को व्यवहार करबा एथि पई टाइप करो एड्रेस ब्रैकेट आरंभ करो तापर रो पई हम एठे रो फार्मूला को व्यवहार करबा एथि पई टाइप करो रो ब्रैकेट को आरंभ करो रेफरेंस पई तुम्हें चाहूतिबा सेल को सिलेक्ट करो जाकि 567 अटे या को सिलेक्ट करो ब्रैकेट को क्लोज करो सेमी कॉलन दियो तापर कॉलम पई एठे कॉलम फार्मूला को व्यवहार करो एथि पई टाइप करो कॉलम ब्रैकेट आरंभ करो रेफरेंस पई एठे सेल को सिलेक्ट करो ब्रैकेट को क्लोज करो सेमी कॉलन दियो एवं एठार किसी वैल्यू टाइप करो जाके एठे 4 टाइप करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं आउ थरे ब्रैकेट को क्लोज करो तापर गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि पारिबो एठारे सही शेयर लो वैल्यू आसी जाइछि जाकि 567 अटे एवं जो तुम्हें अन्य सेल रो वैल्यू जानिया पई चाहूछो तबे तुम्हें एठारे तुम्हारो कर्सर को रखी तळ को टाणिबो तुम्हें अन्य सेल रो वैल्यू पाई परिबो जेमति एठारे 2200 आसी जाइछि आ गोटे सेल रो वैल्यू एठारे अछि तुम्हें देखि पारिबो ता एठारे आसी जाइछि। एही परि भाबरे तुम्हें इनडायरेक्ट फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। परवर्ती फार्मूला ऑफसेट रो अटे। आसो वर्तमान जानिबा ऑफसेट फार्मूला काहे की व्यवहार होई थाए। ऑफसेट फार्मूला स्प्रेडशीट किंबा एक्सेल रो गुरुत्वपूर्ण फार्मूला अटे। एहा करिबा पई तुमको केवल स्टार्टिंग सेल को सिलेक्ट करिबा पई हेबो एवं एही फार्मूला मध्य तुमको लेफ्ट टू राइट रो वैल्यू बाहर करिबा पई सहाय्य करिथाय। ऑफसेट फार्मूला पई सिंटेक्स हेउची इज इक्वल टू ऑफसेट ब्रैकेट आरंभ रेफरेंस सेमिकॉलन रो सेमिकॉलन कॉलम सेमिकॉलन स्क्वायर ब्रैकेट आरंभ हाइट सेमिकॉलन विड्थ स्क्वायर ब्रैकेट शेष एवं ब्रैकेट शेष। ऑफसेट फार्मूला किपरि व्यवहार होइथाय जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे एठारे ऑफसेट फार्मूला को व्यवहार करिबा एथि पई एठारे द्वितीय सेट को सिलेक्ट करो तुमे देखि पाइबो एठा किछि डाटा रहिछि जाकि स्टार्ट वीक नंबर एवं नंबर ऑफ वीक टू सम एठा रहिछि एवं एठा वीक रो नंबर एवं वैल्यू रहिछि। वर्तमान एठारे फार्मूला पई आमे एठा प्रथमे समान चिन्ह देबा एठा समान चिन्ह दियो तापरे टाइप कर ऑफसेट तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एवं रेफरेंस रे एठारे रेफरेंस सेल रे वीक नंबर को एठारे सिलेक्ट कर सेमी कॉलन दियो तापर इठारे
रो पई एठारे स्टार्ट वीक नंबर को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो एवं एठारे कॉलम पई एठारे एक नंबर एक टाइप कर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को प्रेस कर। एबे तुम्हें देखि परिबो एठारे फिफ्थ वीक रे जो वैल्यू रही ताठार आसी जाइए। जदि तुम्हें स्टार्ट वीक नंबर को परिवर्तन करिबो एक टाइप करिबो तबे तुम्हें देखि परिबो इठारे वीक नंबर एक रे जो वैल्यू रही ताठार आसी जाइए। से भली जदि तुम्हें टाइप कर दस टाइप करछ तबे तुम्हें देखि परिबो इठारे वीक नंबर टेन रे जो वैल्यू रही ताठार आसी जाइए। एपरि भाबरे तुम एठारु डाटा रो वैल्यू बाहर करि परिबो। वर्तमान आमे ऑफसेट फॉर्मूला सहित सम फॉर्मूला को व्यवहार करिबा। एथिमै एठारे प्रथमे समान चिन्ह दियो टाइप कर सम ब्रैकेट आरंभ कर नंबर पई एठारे ऑफसेट फॉर्मूला को व्यवहार करिबा। टाइप कर ऑफसेट ब्रैकेट आरंभ कर रेफरेंस एठारे वीक नंबर को सिलेक्ट कर सेमिकोलन दियो एवं रो रे एठारे स्टार्ट वीक नंबर को सिलेक्ट कर तापर सेमिकोलन दियो तापर एठारे वन टाइप कर आउ थरे सेमिकोलन दियो तापर एठारे नंबर ऑफ वीक टू सम याकु सिलेक्ट कर तापर सेमिकोलन दियो आउ थरे वन टाइप कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो इठारे टेन्थ वीक नंबर जो वैल्यू रही ताठार आसी जाइए। एवं जदि तुम्हें इठारे किसी परिवर्तन करछो स्टार्ट वीक नंबर रे जदि इठारे तुम्हें एक टाइप करछो तबे तुम्हें देखि परिबो इठारे 3101 आसी जाइए। अर्थात एक रु चार पर्यंत वीक रो जो वैल्यू रही तहार मिशाण फल ये आसी जाइए। जो तुम्हें यहाँ जानाप चाहछ यार मिशाण फल सठिक अच्छे ना तेब टाइप कर इक्वल टू सम ब्रैकेट आरंभ कर यही चारोटी वैल्यू को सिलेक्ट कर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर यठार वैल्यू सामान आसपरि जदि तुम्हें यठार कौन सी तुम परिवर्तन करुछ जो तुम्हें फाइव सिक्स एवं सेवेन्थ वीक रो वैल्यू बाहर करने चाहछ तबे स्टार्ट वीक नंबर रे फाइव टाइप कर एवं नंबर ऑफ वीक टू सम रे इठारे थ्री को सिलेक्ट कर। तुम्हें देखि परिबो इठारे तीनोटी सेल रो वैल्यू रो सम इठारे आसी जाइछि जहाँ कि तुम्हें देखि परुछ। एपरि भावरे तुम्हें ऑफसेट फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। आजिरो क्लास एठारे शेष हला। तुम्हें समस्ते तुम्हारो फाइल को बंद करो एवं तापरे तुम्हारो कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद करो। आजिरो क्लास रे तुम्हें डाटा मेनुरो किछि ऑप्शन गुड़िक विषय रे सिखिलो जेमिति कि मल्टीपल ऑपरेशन कंसोलिडेट ग्रुप एंड आउटलाइन पाइवट टेबल एवं रिफ्रेस रेंज विषय शिखिल। तुम्हें किसी फर्मुला गुड़िक विषय शिखिल जमीती कि पीएमटी आईपीएमटी पीवी एनपीवी एफवी रो कलम इनडायरेक्ट एवं ऑफसेट इत्यादि विषय शिखिल। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती